फर्स्ट नंबर जेनेक्स मेडिसिन रिव्यू चैनल पर सभी को मोस्ट वेलकम। सेकंड नंबर जेनेक्स मेडिसिन रिव्यू चैनल पर हमारा सब्जेक्ट रहेगा COPD मतलब कॉफ कितना तरीका के होता है, इस वीडियो के अंदर हम बताएंगे। थर्ड नंबर पूरी वीडियो को देखना और इसकी मत कर देना, ठीक है। फोर नंबर मेडिसिन रिलेटेड न्यू वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लेना। फर्स्ट नंबर नोटिस कॉफ कितने तरीके के होता है, सबसे पहले बताएंगे। दूसरा नंबर नोटिस मेडिकेशन क्या क्या देना चाहिए कॉफ हो जाने से, ठीक है। और थर्ड नंबर नोटिस डे में मेडिसिन कितना बार देना चाहिए कॉफ होने से। फोर नंबर नोटिस क्या क्या चीज़ अवॉइड करना चाहिए कॉफ होने से, ठीक है। फाइव नंबर नोटिस दवा पर क्या क्या असर होता है मतलब साइड इफ़ेक्ट होता है, इस वीडियो के अंदर हम बताएंगे। सेकंड नंबर कॉफ के लिए बेस्ट मेडिकेशन सिरप क्या क्या देना चाहिए। फर्स्ट नंबर में हम रखे हैं जेट सिरप, सेकंड नंबर में हम रखे हैं बैडल सिरप और थर्ड नंबर पर रखे हम डिस्कोडाइन सिरप। फर्स्ट नंबर ओवरव्यू कॉफ कितना तरीके के होता है। देखिए भाई, तीन तरीके के कॉफ होता है। फर्स्ट नंबर में वेट कॉफ, सेकेंड नंबर में ड्राई कॉफ और थर्ड नंबर में फ्रीजिंग कॉफ। ये तीन तरीके के होता है कॉफ, ठीक है। थर्ड नंबर डे में मेडिकेशन कितना बार देना चाहिए। देखिए, मॉर्निंग पर 10 ml, आफ्टरनून पर 10 ml और नाइट पर 10 ml देने से बहुत ही फ़ायदेमंद रहेगा। इस तरीके से दवा, इस तरीके की दवा उसी लोगों को अवॉइड करना चाहिए जिसके अंदर एलर्जी है पहले से, उसी लोगों को इस तरीके से दवा अवॉइड करना चाहिए। और दूसरा नंबर, जिस औरत बच्चों को दूध पिलाती है उसी तरह से औरत को भी इस तरीके से दवा मत लेना और मत पीना, ओके। साइड इफ़ेक्ट, इस तरीके से दवा में कुछ भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है। ज़्यादा ऐसी दवा खाने से क्या होता है, डिहाइड्रेशन हो जाता है। तब तक के लिए बाय बाय।